अल्लाह ने इस इंसान को ऐसी ताकत दी है कि लोग इसे असली हल्क कहने लगे हैं। इनका नाम है जेफ डेब, जो अमेरिका के जाने माने रेसलर और आर्म रेसलिंग चैंपियन है। हैरानी की बात यह है कि इनके हाथ दुनिया के सबसे ताकतवर और बड़े हाथों में से एक माने जाते हैं, और ये किसी बीमारी की वजह से नहीं बल्कि पैदाइशी ऐसे ही हैं। इनकी ताकत इतनी जबरदस्त है कि बड़े बड़े पहलवान और आर्म रेसलर्स भी इनसे मुकाबला नहीं कर पाते। इनकी पकड़ इतनी मजबूत है कि अगर ये किसी चीज को पकड़ लें तो छुड़ाना तकरीबन नामुमकिन होता है। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करके जाएं।